किसी भी तरह की बाइक का काम करवाना हो तो हमारी दुकान पे आके मिले। जैसे कि अभी टैंकी हम सब रिपेयर कर रहे हैं, अगर टैंकी में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो हमारे पास आ जाएँ, हम उसका काम करके आपको दे देंगे और ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और तसल्लीपूर्वक सारे काम हो जाएंगे।